हेलो एवरीवन। तो आज मैं आपके लिए एक और नया प्लेटफॉर्म लेके आया हूँ जहाँ पे मैं आपको बताऊँगा कि आप कैसे अपने स्किल्स को डेवलप कर सकते हो। और ये एक ऐसी स्किल्स है जो आपके फ्यूचर ग्रोथ के लिए बहुत ही काम आएगी, क्योंकि आज की डेट में आप सब जानते होंगे कि जो टाइपिंग स्किल है वो हर एक सेक्टर में, हर एक डिपार्टमेंट से लेकर हर एक सेक्टर में इम्पॉर्टेंट है। अगर आप आईटी सेक्टर के स्टूडेंट हो, आप कॉमर्स सेक्टर के स्टूडेंट हो, तो हर आपको टाइपिंग स्किल चाहिए ही होती है। अगर आप अपने वर्क को एक्सपीरियंस को अच्छा करना चाहते हो, अपने वर्क की स्पीड प्रोग्रेस करना चाहते हो, तो यहाँ पे आपको टाइपिंग की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पे मैं आपको बताऊँगा कि आपको टाइपिंग कैसे इम्प्रूव करना है अपनी, और टाइपिंग के साथ साथ यहाँ पे आपको टाइपिंग के बाद आपकी स्पीड पे सर्टिफिकेट भी मिलेगा। तो जैसे आपकी टाइपिंग होगी उसके अकॉर्डिंग आपको सर्टिफिकेट मिलेगा। तो यहाँ जो प्लेटफॉर्म का नाम है, इसका नाम है रैटा टाइप जो प्लेटफॉर्म है, ये आपको बिल्कुल फ्री में आपकी टाइपिंग स्पीड इम्प्रूव करने का दे रहा है। प्लेटफॉर्म एक तरह से दे रहा है आपको, जहाँ पे आप अनलिमिटेड टाइम के लिए यहाँ पे अपने टाइपिंग स्पीड इम्प्रूव कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको बताएगा कि आपको किस स्किल से किस तरह से अपने स्किल्स को डेवलप करना है। तो आपको कुछ नहीं करना है, इस वेबसाइट के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूँगा। बस आपको इस वेबसाइट पर आना है। वेबसाइट पर आने के बाद आपको देख सकते हैं यहाँ पे 3 डैशेज जैसे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ आता है टाइपिंग ट्यूटर, टाइपिंग टेस्ट, लर्निंग, हाई स्कोर। तो यहाँ पे आपको जस्ट अपने टाइपिंग ट्यूटर पे जैसे आप क्लिक करते हैं, सॉरी टाइपिंग टेस्ट पे आप जैसे क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट पे आने के बाद आपको दिखाया जा रहा है टेक ए फ्री टाइपिंग टेस्ट। यहाँ पे आपको बिल्कुल फ्री में टाइपिंग टेस्ट देते हैं। अगर आप यहाँ देख सकते हैं आपके स्क्रीन पे 3 तरह का सर्टिफिकेट दिखाया जा रहा है आपको। जो पहला सर्टिफिकेट है वो है प्लेटिनम सर्टिफिकेट, दूसरा जो है गोल्ड सर्टिफिकेट, तीसरा जो है सिल्वर सर्टिफिकेट। तो ये 3 तरह के सर्टिफिकेट है। इसके अलावा एक और सर्टिफिकेट है, तो वो बेसिक सर्टिफिकेट है। वो सबको, अगर आप पार्टिसिपेट करते हैं, आपकी स्पीड कैसी भी होती है, वो सर्टिफिकेट आपको मिलता है। पर इन तीनों सर्टिफिकेट की वैल्यू कुछ अलग हो जाती है। जैसे कि आप देख सकते हैं अगर सिल्वर सर्टिफिकेट है तो अगर आपकी स्पीड 40 वर्ड्स पर मिनट है, आपकी एक्यूरेसी 96, यहाँ पे एक्यूरेसी मतलब आप अगर 96% करेक्ट रहते हैं अपनी टाइपिंग में, बार बार आपका एरर नहीं होता है, तब भी आपको सिल्वर देंगे, सिल्वर सर्टिफिकेट देंगे। अगर आपकी स्पीड 50 वर्ड पर मिनट है तो आपकी, और साथ ही साथ आपकी एक्यूरेसी 98.7% है, तो आपको ये गोल्ड सर्टिफिकेट देंगे। अगर आपकी स्पीड 70 वर्ड्स पर मिनट है, आपकी एक्यूरेसी 99.5% है, तो आपको यहाँ प्लैटिनम सर्टिफिकेट मिलेगा बिल्कुल फ्री में। और यहाँ पे जो सर्टिफिकेट है अनलिमिटेड टाइम है। अगर ये नहीं है कि अगर सिल्वर मिल गया तो आपको फिर प्लैटिनम मिलेगा, आपको सिल्वर मिल चुका है तो आप फिर से ट्राई कीजिएगा तो आपको प्लैटिनम में मिल सकता है। तो ये बस डिपेंड करता है कि आप कितना अच्छा स्कोर करते हैं और कितने अच्छे से आप इस पर एफर्ट डालते हैं अपना, ठीक है। तो इसके लिए अगर आप सोच रहे हैं कि हाँ मुझे सीखना भी है, तो सीखने के लिए आपको कुछ नहीं करना होगा, यहाँ पे लर्न पे चले जाना होगा। लर्न पे जाने के बाद आपको यहाँ हाउ टू टाइप बताया गया है। आपको बैठना किस तरह है, आपकी पोजीशन, फिंगर्स पोजीशन कैसी होगी, आपको कैसे मतलब ट्राई करना है, इसके लिए सब कुछ यहाँ बता रखा है इन्होंने। फिर जैसे कि आप अगर इट्स टाइम टू सम प्रैक्टिस, अगर प्रैक्टिस करनी है तो आपको जैसे प्रैक्टिस पे क्लिक करना होगा। जैसे आप प्रैक्टिस पे स्टार्ट टाइपिंग नाउ करते हैं तो टाइपिंग नाउ करते ही आपको देखिए, आप देख सकते हैं। पर ये प्रैक्टिस बात है कि कंप्यूटर पे या लैपटॉप पे आप कर सकते हैं, फ़ोन से नहीं कर सकते हैं। इवन आपको फ़ोन से अगर करना है तो आपको अपने फ़ोन पे यूएसबी के थ्रू अपना कीबोर्ड कनेक्ट करना पड़ेगा, और कीबोर्ड कनेक्ट करने के बाद आप कर सकते हैं, क्योंकि फ़ोन के कीपैड से काम नहीं करेगा। तो मैं बस आपको यहाँ बता रहा हूँ कि आपको कैसे इसमें इनरोल होना है और उसको फ्री के सर्टिफिकेट आपको कैसे लेने हैं अपनी टाइपिंग को इम्प्रूव करते हुए। तो आपको जैसे यहाँ करिएगा तो आपको यहाँ पे जैसे बताया जा रहा है कि देख सकते हैं स्क्रीन पे अभी आपको बोला जा रहा है टी प्रेस करने को। टी जैसे आप प्रेस करते हैं तो वो आगे इम्प्रूव करेगा। जैसे जो लिखा हुआ है टाइप मी टू फाइंड आउट हाउ मैनी वर्ड्स पर मिनट यू कैन टाइप, तो ये जैसे आप टाइप करते हैं कीबोर्ड से वो आपको बताएगा कि आपकी स्पीड क्या है, तो उसके अकॉर्डिंग आपका सर्टिफिकेट मिलेगा। अगर आप इम्प्रूव करना चाहते हैं तो इसके प्रैक्टिस सेशन में करते रहिए, 1 से 2 बार करते रहिए, जितनी बार आप चाहते हैं करें। यहाँ पे अनलिमिटेड टाइम आपको मिलता है, और साथ ही साथ आपको यहाँ पे ग्रुप्स भी होते हैं जहाँ पे आप अपने ग्रुप्स में चैट कर सकते हैं फ्रेंड से, कलीग से, क्लासमेट से, जहाँ पे आप पूछ सकते हैं कि हाँ मेरी ये प्रॉब्लम है, कैसे उसको हैंडल करूँ। तो आपको कुछ नहीं करना होगा, सबसे पहले आपको 3 डैश पे क्लिक करने के बाद यहाँ साइन अप पे क्लिक कर लेना होगा। साइन अप करने के बाद अगर आप फेसबुक या गूगल से चाहते हैं तो वहाँ से कर सकते हैं, या डायरेक्टली आप क्रिएट अकाउंट योर नेम, ईमेल आईडी, पासवर्ड देकर आप साइन अप कर सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। ऐसी वीडियो को हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और साथ ही साथ अपने फ्रेंड फैमिली का शेयर जरूर कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। नेक्स्ट वीडियो जल्दी मिलते हैं।